अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं कलवंजी का हर्बल कावा, जो कि नज़ला, जुकाम, खांसी और स्मोक से होने वाला गला खराब फौरी तौर पर सही करता है। ये नमूनिये में बहुत ही मुफीद कावा है। इस कावे को बनाना भी बहुत ही आसान है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। 1 टीस्पून कलवंजी लेंगे और इसे दरदरा सा पीस लेंगे। कलवंजी को हमने दरदरा सा पीस लिया है, तो आपने भी इसे इसी तरह से पीस लेना है। चूल्हे पर हमने पैन रख दिया है, इसमें शामिल करेंगे 3 कप पानी और पानी को उबाल आने तक पकाएंगे। पानी में उबाल आ चुका है। अब इसमें शामिल करेंगे कुटी हुई कलवंजी और इसमें शामिल करेंगे 1 टेबलस्पून चीनी। इसको 1 मिनट तक इसी तरह पकाएंगे और फौरी तौर पर इसकी आग बंद करके इसको 5 मिनट के लिए हम दम पर रख देंगे। कावे को दम पर रखे हुए 5 मिनट हो चुके हैं, तो कावा तैयार है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद इसे डिश आउट करते हैं। तो लीजिए, कलवंजी का कावा बनकर तैयार हो चुका है। अब मैं आपको बताती हूँ कावा किस वक्त इस्तेमाल करना है। अगर आप सर्दियों में रोज़ाना रात के वक्त इसे इस्तेमाल करते हैं तो चंद कतरे लेमन के इस्तेमाल करें। अगर आपको खांसी, नज़ला, ज़ुकाम बहुत ज़्यादा है तो आप इसमें शहद का इस्तेमाल करें। ये फौरी तौर पर आपको आराम देगा। और नमूनिये के मरीज़ जो हैं वो भी इसके अंदर शहद ही मिलाकर इस्तेमाल करें। आप इसे एक बार ज़रूर आजमाएं और ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये हर्बल कलवंजी का कावा अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। जो हमारे चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपना बहुत सा ख्याल रखें, हमें दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।